Hey guys, both Rockerz 205v2 वर्सेस नॉइस ट्यून एक्टिव प्लस, इन दोनों का डिटेल्ड रिव्यू और कंपैरिजन वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। आपने नहीं देखा तो जाके प्लीज देखिएगा। आप में से कई सारे लोग मुझसे ये पूछे कि 1299 के प्राइस पॉइंट पे इन दोनों में से कौन बेस्ट वैल्यू फॉर मनी रहेगा। तो मैं आपको साफ साफ बताऊं तो ऑडियो डिपार्टमेंट में दोनों एग्जैक्टली एक जैसा ही परफॉर्म करते हैं। दोनों को मैंने 10 में से 8.5 स्टार दिए हैं। ऑडियो के अंदर में यहाँ पे मेजर डिफरेंस आता है तो इसका बैटरी बैकअप में बोट Rockerz 205v2 आपको फुल वॉल्यूम लेवल पे 10 घंटे 40 मिनट का प्लेबैक टाइम देता है, जबकि नॉइस ट्यून एक्टिव प्लस आपको फुल वॉल्यूम लेवल पे 7 घंटे 20 मिनट का प्लेबैक टाइम देता है। स्पेशली मैं आपको बताऊं तो मुझे लगता है कि नॉइस ट्यून एक्टिव प्लस आपको बेटर वैल्यू प्रोवाइड कराता है, क्योंकि ये आपको बेटर लुक, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी, साथ में आपको बेटर माइक्रोफोन के साथ आ जाता है। दोस्तों, अगर आपने डिटेल कंपैरिजन नहीं देखा तो प्लीज जाके मेरे चैनल पे देखिए, आपको सब पता चल जाएगा।